एवरीवन, आई एम ज्योति गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन, कस्तूरीराम कॉलेज ऑफ हायर एजुकेशन, नरेला, दिल्ली 110040, ऑर्गेनाइजेस लेक्चर सीरीज ऑन अवर यूट्यूब चैनल एजुकेशन विद KRCHE. टुडेज अवर सब्जेक्ट इज बेसिक्स ऑफ रेडियो प्रोडक्शन एंड प्रोग्रामिंग. Subject code is 203. So let's start with the quotation. Happiness is like a radio station broadcasting all the time. You just have to learn how to tune it and receive it properly. Stay tuned and be happy always. Friends, today we are going to discuss a topic: radio as a medium of mass communication. So above all, you need to understand what is medium and what is mass communication. So let's start with the first term, medium. What is the meaning of medium? A medium is a channel or a system of communication by which information is transmitted between the sender and receiver. Okay, the plural form of medium is media. We have different types of mediums available to communicate to the receivers. For example, electronic media and print media. We can further divide these medias into different categories. For example, print media we can divide into magazines and newspapers, and electronic media includes social media, television, radio, etc. Next is, what is mass communication? What is the meaning of mass communication? It means it is the process of imparting and exchanging information through mass media to large audience, to the large segment of the population. Okay, mass communication is practiced following mediums: newspapers, magazines, television, book, radio. So mass communication, aapko samajh mein aaya? When we talk to a masses, when we want to convey a message to the large audience with the help of different mediums. Medium may be television, medium may be radio, it may be social networking sites. Okay, so these all are the different mediums with the help we can communicate, we can convey our message to the large group of audience. So let's start our topic, radio as a medium of mass communication. Firstly, we will discuss what are the functions of radio. Radio, there are different functions of radio. Radio to inform, to educate, to entertain. जो रेडियो होता है वो हमें इन्फॉर्म करता है, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है हमें रिलेटेड टू द डिफरेंट सेगमेंट्स. ओके, रिलेटेड टू द डिफरेंट स्टेट्स, डिफरेंट बीट्स. हमें अगर एजुकेशन की नॉलेज चाहिए, इंफॉर्मेशन हमें चाहिए, तो वो हमें प्रोवाइड करता है. पॉलिटिक्स रिलेटेड हमें इंफॉर्मेशन देता है, स्पोर्ट्स रिलेटेड हमें इंफॉर्मेशन देता है. ओके, सो न्यूज़ रिलेटेड टू द ऑल ओवर द वर्ल्ड हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, रेडियो हमें इन्फॉर्म करता है. सेकेंड फंक्शन ऑफ रेडियो इज टू एडुकेट. एडुकेट मीन्स कि नॉट ओनली इन्फॉर्म अस, रेडियो ऑल्सो एडुकेट अस. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोग्राम्स. आप लोग देखते हैं रेडियो पे बहुत सारे एजुकेशन प्रोग्राम्स आते हैं, तो उससे हम लोग, हम बच्चों के लिए आते हैं, स्टूडेंट्स के लिए आते हैं, तो उससे हम एजुकेशन भी ले सकते हैं, हम एडुकेट होते हैं. नेक्स्ट इज टू एंटरटेन. Entertain means there are different types of programs broadcast on radio through which we can entertain ourselves. जिससे हम अपने आप को entertain कर सकते हैं. Different types of programs like discussions, debates, music programs. Okay, तो बहुत सारे तरीके के different programs आते हैं radio पे जो हम सुनते हैं, listen करते हैं और हम entertain होते हैं. Next, we will talk about the characteristics of radio as a medium of mass communication. So, what are the characteristics? What are the features of radio?
there are so many features of radio. For example, it's a medium of sound and voice, it's a fastest medium, it's a highest reach, link between speaker and listeners, it's an intimate medium, it's a mobile medium, it's an inexpensive medium. So there are so many features. One by one we will discuss it in detail. So let's start with the first point, medium of sound and voice. Students, radio is a medium of sound only. Okay, it is called a oral medium only. There is no visuals like television. It caters to only one sensory organ. What? Ears. That's why radio is called an audio medium, which can be used and utilized even while we are doing other activities like cooking, cleaning, etc. Everything in radio about sound, music, voice, songs, etc. जो हमारा रेडियो मीडियम है वो हमारा एक ओरल मीडियम है, इसको हम ऑडियो मीडियम भी बोलते हैं. इसमें हमारे विजुअल्स नहीं होते. इफ़ वी कंपेयर रेडियो विद द अदर मीडियम्स ऑफ मास कम्युनिकेशन, फॉर एग्जाम्पल टेलीविज़न, टेलीविज़न इज एन ऑडियो विजुअल मीडियम. ओके, जहाँ पे हमें विजुअल्स भी दिखाई दे रहे हैं और ऑडियो भी सुनाई दे रहा है. बट रेडियो में ऐसा नहीं है. रेडियो इज़ अ मीडियम फॉर ईयर्स ओनली. सिर्फ हम उसको सुन सकते हैं. अब उसका फिर बेनिफिट क्या है? सिर्फ सुन सकते हैं, हमें देखना नहीं है. इफ़ वी आर एंगेजिंग इन अवर अदर एक्टिविटीज़, फॉर एग्जाम्पल वी आर कुकिंग, ओके, वी आर क्लीनिंग अवर होम, वी आर ट्रेवलिंग, सो वी कैन लिसन रेडियो. हम कहीं पर भी रेडियो सुन सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट इज, रेडियो इज़ अ फास्टेस्ट मीडियम. It means it is instant. As things happen in a studio or outside, message can be broadcasted, message can be transmitted. Okay, newspapers give you previous day's news, but radio is a instant medium. अभी जो हुआ, अगर वो हमारा स्टूडियो में हो रहा है, हमारा लाइव शो है, या फिर हमारा आउटसाइड कुछ हैपनिंग हुई, तो हम उसको डायरेक्टली इंस्टेंटली हम उसको ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं. ठीक है, इट इज़ नॉट लाइक टीवी. टीवी में क्या होता है कि आपके पास कैमरा नीड चाहिए, उसमें आपको कैमरा चाहिए, उसमें आपको लाइट्स चाहिए. ठीक है, आप पहले जाके शूट करोगे, शूट के बाद आप स्टूडियो में आओगे, फिर उसकी एडिटिंग होगी, आफ्टर एडिटिंग यू कैन ब्रॉडकास्ट योर प्रोग्राम. ओके, बट रेडियो में ऐसा नहीं है. आपको पता चला कि अभी एक इवेंट है मेरा, तो ऑन द स्पॉट आप उसको कवर कर सकते हो और डायरेक्टली इंस्टेंटली आप उसको ब्रॉडकास्ट कर सकते हो. लिसनर्स के पास जो इन्फॉर्मेशन होती है विद द हेल्प ऑफ रेडियो, वो इंस्टेंट पहुंच जाती है. इट्स अ क्विक मीडियम, इट्स अ फास्टेस्ट मीडियम. ओके, टीवी इज़ अ मोर कॉम्प्लेक्स मीडियम वेयर यू नीड लाइट एंड कैमरा for any coverage. If we take another example, newspaper. अब newspaper में क्या होता है? TV की तो हमने बात कर ली, अब अगर हम newspaper की बात करते हैं, newspaper में आप जो news read करते हो वो एक दिन पहले की होती है. ठीक है, जो आज हुआ society में, जो आज की news है, उसके ऊपर अभी work होगा, उसके ऊपर script लिखी जाएगी, उसको editing किया जाएगा, फिर न्यूज़पेपर पब्लिश होगा और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आपको न्यूज़पेपर मिलता है. ठीक है, तो ये थोड़ा सा डिले प्रोसेस होता है, लॉन्ग प्रोसेस होता है, बट रेडियो इज़ अ फास्टेस्ट मीडियम. नेक्स्ट वन इज़ हाईएस्ट रीच. रेडियो इज़ द लीडिंग रीच प्लेटफॉर्म. 92% ऑफ अस लिसन टू AM एंड FM रेडियो ओवर द एयरवेव्स, which is higher than the TV viewership. TV viewership कितनी है आपकी? It's almost 87% and smartphone use reach is 81% only. But अगर हम reach की बात करें, if we compare the reach of radio with the newspapers, with the television,
then we find that radio has the highest reach. आप कहीं भी देखेंगे जहाँ पे rural areas की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे जो छोटे छोटे गांव हैं, छोटे छोटे जो cities हैं, वहाँ पे अगर TV की भी reach नहीं है, वहाँ पे अगर newspaper की reach नहीं है, तो उन लोगों को हम कैसे inform करते हैं? How we can inform those people? With the help of radio. ठीक है, तो रेडियो ही उनके पास सिर्फ एक ऐसा मीडियम होता है जिसके थ्रू वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. दे कैन एडुकेट themselves, दे कैन एंटरटेन themselves, दे गेट इंफॉर्मेशन विद द हेल्प ऑफ रेडियो ओनली. ओके, वो फुल्ली डिपेंड होते हैं रेडियो के ऊपर, क्योंकि जो गाँव में छोटे छोटे जो गाँव होते हैं वो लोग जो होते हैं इलिटरेट होते हैं. ठीक है, उनको नहीं पता कि हमें न्यूज़पेपर कैसे पढ़ना है. ठीक है, टीवी की उनके पास रीच नहीं होती, वो लोग एक्सेस नहीं कर पाते या फिर वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उस केस में रेडियो इज़ द बेस्ट ऑप्शन टू गेट द इंफॉर्मेशन. नेक्स्ट इज रेडियो लिंक बिटवीन स्पीकर एंड लिसनर्स. इट्स अ वेरी गुड पॉइंट. आप लोग भी जब रेडियो सुनते हैं, आप लोगों को भी पता है कि जब इट्स लाइक अ रिलेशनशिप बिटवीन स्पीकर एंड लिसनर. जब हम रेडियो सुनते हैं तो हमें लगता है कि वी डायरेक्टली कनेक्ट हैं. हम जो आरजे बोल रहा है, जब हम ईयरफोन्स लगाते हैं, जब हम यूज़ करते हैं, रेडियो सुनते हैं, तो हमें लगता है कि रेडियो जो आरजे है एक हमारा उससे डायरेक्ट रिलेशनशिप है. फॉर एग्ज़ाम्पल जो हमारे रेडियो टॉक्स होते हैं, ठीक है, उसमें हम लोग डायरेक्टली उनसे बात कर रहे हैं, तो एक रिलेशनशिप है लिसनर्स के बीच में और आरजे के बीच में, स्पीकर के बीच में एंड लिसनर्स के बीच में. ठीक है, बट इन केस ऑफ इफ़ वी कंपेयर रेडियो विद न्यूज़पेपर एंड टीवी, यू कैन नॉट डायरेक्टली टॉक टू द एंकर्स ऑफ द टीवी, यू कैन नॉट डायरेक्टली टॉक टू द एडिटर्स ऑफ अ न्यूज़पेपर, एडिटर्स ऑफ अ मैगजीन, नो. बट इन केस ऑफ रेडियो यू कैन डायरेक्टली टॉक टू द आरजेस, यू कैन डायरेक्टली टू द अनाउंसर्स. इज इट क्लियर? सो देयर इज अ डायरेक्ट रिलेशनशिप, डायरेक्ट लिंक बिटवीन अ स्पीकर एंड लिसनर्स ऑफ अ रेडियो स्टेशन. नेक्स्ट वन इज रेडियो इज एन इंटीमेट मीडियम. वेरी ट्रू, रेडियो इज द मोस्ट इंटीमेट मीडियम टचिंग द हर्ट ऑफ लिसनर्स. रेडियो स्पीक्स टू द लिसनर्स डायरेक्टली. ओके, जब हम आरजे से बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स आते हैं जब आप डेली बेसिस पे रेडियो सुनते हैं, आप रेडियो जर्नलिज्म के स्टूडेंट हैं, आप ऑब्वियसली रेडियो तो डेली सुनते ही होंगे, तो आप लोग सुनते हैं कि उस पर टॉक शोज आते हैं. ठीक है, किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे आरजे बात करता है, कोई भी उसने करंट टॉपिक ले लिया, या मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको देती हूँ, ट्रैफिक के ऊपर वो बात करता है. वो कहता है कि आज हम साउथ एक्स में कितना ट्रैफिक है, आज हम उसके ऊपर बात करेंगे. ठीक है, या फिर सीपी कनॉट प्लेस में आज ट्रैफिक की क्या सिचुएशन है, आज हम उस पर बात करेंगे. तो वहाँ पर क्या होता है कि डायरेक्ट कॉल पर आपकी आरजे के साथ बात होती है, तो इट्स एन इंटीमेट मीडियम जहाँ आप डायरेक्टली बात कर रहे हो आरजे से. ठीक है ना, पर्सनली आपको ये लगता है, इंटीमेट मीडियम मींस पर्सनल मीडियम. आपको ये लगता है जब आप किसी से फ़ोन पे बात करते हो तो आपको ये लगता है कि सामने वाला जो आरजे है वो सिर्फ मेरे से बात कर रहा है. आप दूसरे लिसनर्स को भूल जाते हो कि वो भी हैं, आपसे बात कर रहा है वो. ठीक है, एज लाइक अ टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन. जब आप अपने फ्रेंड के साथ या अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने मम्मा पापा के साथ जब फ़ोन पे बात करते हो तो वो क्या होता है, एक इंटीमेट मीडियम होता है, सिर्फ आप ही उनसे बात कर रहे हो. ठीक है ना, तो ऐसे ही रेडियो में जब आप आरजे के साथ बात करते हो तो आपको फील होता है कि इट्स एन इंटीमेट मीडियम, कि पर्सनली वी कैन कनेक्ट टू द आरजे ऑफ अ शो. सो दिस इज़ वन ऑफ द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेडियो एज अ मीडियम ऑफ मास कम्युनिकेशन. नेक्स्ट पॉइंट इज मोबाइल मीडियम. सो व्हाट इज मोबाइल मीडियम? आप कहोगे अभी तो हम बात कर रहे थे रेडियो के बारे में बात कर रहे थे, अभी मोबाइल मीडियम कहाँ से आ गया? मोबाइल मीडियम मीन्स
आज के टाइम पे डिजिटल टाइम में जो डिजिटल वर्ल्ड है हमारा, डिजिटल एरा जो है हमारा, इसमें आप मोबाइल पे भी रेडियो सुन सकते हो, ठीक है ना, विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट फ्रिक्वेंसीज और विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट इंटरनेट कनेक्शंस। ओके, नेट कनेक्शन के साथ भी आप स्ट्रीम कर सकते हो ऑनलाइन जाकर, और अगर आपको FM सुनना है तो आप वो भी सुन सकते हो, ठीक है। मोबाइल मीडियम, ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है आज के टाइम पे रेडियो का, कि देयर इज़ नो नीड टू गेट अ स्पेशल डिवाइस टू लिसन द रेडियो प्रोग्राम्स, ठीक है। आपके पास, आजकल सबके पास ही हमारे पास मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, बेशक वो स्मार्टफोन हो या फिर वो हमारा बेसिक फ़ोन हो, हर मोबाइल फ़ोन में आपका रेडियो का फीचर आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर आप कॉलेज जा रहे हो, कहीं घूमने जा रहे हो, आप कुछ काम कर रहे हो, इवन अगर आपके पास रेडियो रिसीवर्स नहीं हैं आपके पास, ठीक है। आप लोगों ने आजकल देखा होगा कि रेडियो रिसीवर्स हमारे घर में बहुत कम होते हैं, इवन होते ही नहीं है, बहुत ही कम आपको किसी फैमिली में मिलेगा जहाँ पे सीनियर सिटीजन्स हैं कि अगर वो मोबाइल एक्सेस नहीं कर पाते हैं, ठीक है। उस केस में बस आपको रेडियो रिसीवर मिलेगा घर में, बट इन अदर केसेस आपको रिसीवर नहीं मिलेगा, क्योंकि सबके पास आजकल अपने पर्सनल मोबाइल फ़ोन्स हैं तो हम उसमें रेडियो एक्सेस कर सकते हैं। आप अब कहीं पे भी जाते हो, आप कहीं घूमने जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो, आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो आप, ठीक है, तो उसमें आपको ज़रूरत नहीं है कि आप अपने साथ स्पेशली रेडियो रिसीवर आपने परचेस किया और आप उसको अपने साथ कैरी करके लेके जा रहे हो। देयर इज़ नो नीड टू कैरी द रेडियो रिसीवर, यू ऑलरेडी हैव your mobile phone in your pockets, so you can listen any program in your mobile phone. Next point is inexpensive medium. Very good point. Inexpensive medium, as it is simple, it is also a cheaper medium. The cost of production is low and a small radio can be bought for as low price as rupees 50. ठीक है, अभी मैंने आपको बताया, यू देर इज़ नो नीड टू बाय अ रेडियो रिसीवर, बट इन केस इफ यू वांट टू बाय और इफ देर इज़ अ नीड टू बाय अ रेडियो रिसीवर, देन यू कैन गेट इट इन ओनली 50 रुपीस, ठीक है ना। अगर सीनियर सिटीजन्स को रिक्वायरमेंट भी है, उन्हें फ़ोन एक्सेस नहीं करना आता, तो भी हमारे जो रेडियो रिसीवर्स हैं वो बहुत ही आपको चीप कॉस्ट पे मिल जाते हैं, ठीक है। अब अगर हम दूसरे मीडियम्स के साथ अगर हम इसको कंपेयर करते हैं, अगर हम टीवी के साथ कंपेयर करते हैं, तो टीवी में क्या होता है, आपके पास एक डिवाइस होना मैंडेटरी है, ठीक है ना, विदाउट डिवाइस यू कैन नॉट एक्सेस। तो उसके लिए तो आपके को मैंडेटरी है कि डिवाइस आपके पास होना ही चाहिए, उसी में आप टीवी देख सकते हो। और वो कितना कॉस्टली है, मिनिमम भी अगर आज मैं बात करती हूँ तो 5-10,000 से कम कोई टीवी नहीं आता आपका, ठीक है। तो अगर आप टीवी देखना चाहते हो तो पहले आपको इतना इन्वेस्ट करना पड़ेगा टू बाय द टीवी सेट, बट इन केस ऑफ रेडियो इट्स टोटली फ्री, ठीक है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट के बराबर यही है हमारा। अच्छा, अब अगर हम बात करते हैं न्यूज़पेपर्स की, तो न्यूज़पेपर्स भी आपको डेली परचेस करना पड़ेगा, मिनिमम उसकी भी कॉस्ट आपको 5 रुपीज़ पर डे पे करनी पड़ती है, ठीक है। तो अगर हम सारे मीडियम्स की अगर हम बात करते हैं, देन हमारा सॉल्यूशन क्या निकलता है कि रेडियो इज़ द इनएक्सपेंसिव मीडियम एंड इट्स अ चीपर मीडियम। जहाँ पे अब यहाँ पे हमने लिसनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करी, अगर हम प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इनएक्सपेंसिव मीडियम अगर हम कह रहे हैं रेडियो को, तो अगर हम प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, तो प्रोडक्शन की जो कॉस्ट होती है रेडियो प्रोग्राम को प्रोड्यूस करने के लिए, वो भी बहुत कम होती है एज़ कम्पेयर टू टीवी एंड न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर्स में यू नीड प्रिंटिंग प्रेस, टीवी में यू नीड कैमरा, लाइट, स्टूडियो, ओके, बट रेडियो में यू डोंट नीड ऑल दीज इक्विपमेंट्स, ठीक है। उसमें बस आपको कंसोल आपको चाहिए, माइक्रोफोन आपको चाहिए, मतलब लो कॉस्ट उसमें आपकी इन्वेस्ट होती है एज़ कम्पेयर टू द अदर मीडियम्स ऑफ मास कम्युनिकेशन।
Next point is simplicity of radio. It means if we compare to all other media, then radio is a very simple to use. It needs very simple technology and equipment. ठीक है, आप अगर यूज़ कर रहे हो, जो हमारी जनरेशन होती है, हम तो किसी भी डिवाइस को जल्दी एक्सेस कर लेते हैं, हम उसको जल्दी लर्न कर लेते हैं. बट अगर हम अपने पेरेंट्स की बात करें, अगर हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स की बात करें, ठीक है, अब फॉर एग्जांपल आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को एक स्मार्टफोन दे देते हैं, ठीक है, तो उनको पता है, दे नो हाउ टू यूज़ इट? नो. ठीक है, आपको उन्हें सिखाना पड़ेगा. अब फर्स्ट स्टेप क्या होता है कि सबसे पहले आप उनको बताते हो कि ऐसे कॉल रिसीव करते हैं, ऐसे हम कॉल डिक्लाइन करते हैं, या हम ऐसे कॉल कर सकते हैं किसी को. ठीक है, बट वो भी उनको बहुत दिनों में आएगा. आप एक बार बताओगे, दो बार बताओगे, तीन बार वो भूल जाएंगे. फिर वो कहेंगे कि बेटा एक बार बताना कि कैसे हमें फ़ोन एक्सेस करना है. ठीक है, बट अगर हम रेडियो की बात करते हैं, तो जो रेडियो रिसीवर्स भी हमारे होते हैं, वो भी बहुत इजी होते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, हम इजीली एक्सेस कर सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इज रेडियो रिसीवर इज पोर्टेबल. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पोर्टेबल? पोर्टेबल मींस यू कैन कैरी योर ऑब्जेक्ट एनीवेयर. पोर्टेबल है आपका जो रेडियो रिसीवर है, ठीक है, आप कहीं पे भी लेकर जा सकते हो. वैसे तो हम मोबाइल फ़ोन में ही ज़्यादा सुनते हैं, बट अगर मैं रिसीवर की भी बात करती हूँ, जिन घर में रिसीवर पे सुनते हैं, जो रेडियो रिसीवर्स होते हैं, तो वो जो डिवाइस होते हैं वो बहुत पोर्टेबल होते हैं, आप इजीली कहीं भी कैरी कर सकते हो. ऐसा नहीं है टीवी सेट की तरह कि हमने जहाँ पे एक बार इंस्टॉल कर दिया बस. आपको अगर लिविंग रूम में हमारा टीवी सेट है, तो हमें सिर्फ वहीं पे आके ही टीवी देखना है. हमें, आप टीवी को कैरी कर सकते हो? आपको लिविंग रूम से लेके किचन में लेके जाना है, आप कैरी कर सकते हो? नहीं लेके जा सकते ना टीवी को आप. ठीक है, अब आप कह रहे हो कि मेरे को ना ऊपर रूफ पे जाना है, बट मेरे को टीवी देखना है. अब टीवी को लेके ऊपर रूफ पे जाओगे? नो, उसकी कोई सेंस नहीं बनती है. बट इन केस ऑफ रेडियो यू कैन कैरी योर रिसीवर एट एनी प्लेस, आप कहीं पे भी लेके जा सकते हो, कहीं पे भी घूम सकते हो. पोर्टेबल है आपका डिवाइस, ईजी टू कैरी है. ठीक है, तो यू कैन मूव योर रेडियो सेट फ्रॉम द लिविंग रूम टू द किचन और एज यू गो आउट समवेयर. दिस फैसिलिटी ऑफ मूविंग एन ऑब्जेक्ट विच इज कॉल्ड पोर्टेबिलिटी गिव्स रेडियो एन एडवांटेज. ये सबसे बड़ा एडवांटेज हमारा रेडियो का यही है कि जो हमारा डिवाइस है वो पोर्टेबल है, आप कहीं पे भी जाकर सुन सकते हो. ठीक है, अब अगर मैं रेडियो रिसीवर की बात नहीं करती, अब मैं यहाँ पे, आप कहते हो कि मैम आजकल तो हम मोबाइल पे सुनते हैं. ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन इज़ ऑल्सो पोर्टेबल, यू कैन कैरी योर फ़ोन इन योर पॉकेट ऑल्सो. आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो, आप इजीली अपने मोबाइल को कैरी कर सकते हो. ठीक है, आप कहीं वन रूम से दूसरे रूम में आप शिफ्ट हुए, आप वहाँ पे कैरी कर सकते हो इजीली. मोबाइल तो आप कहीं भी कैरी आप कर सकते हो. ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज है. दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट फीचर ऑफ द रेडियो. रेडियो रिसीवर इज़ पोर्टेबल. नेक्स्ट पॉइंट इज़ इट डज नॉट नीड इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई. ठीक है, यू कैन लिसन टू रेडियो यूजिंग ड्राई बैटरीज ऑल्सो, इवन इफ यू डू नॉट हैव इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई. सो इन अ कंट्री लाइक आर्स वेयर इलेक्ट्रिसिटी हैज़ नॉट रीच्ड एवरीवेयर, रेडियो इज़ अ ग्रेट ब्लेसिंग. ठीक है, अब यहाँ पर ये मत कहना कि मैम मोबाइल को तो हम चार्ज करते हैं, तो उसके लिए तो हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए. ऑब्वियसली उसके लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए. एक बार फ़ोन हमारा अगर चार्ज हो जाता है, मतलब ऐसा नहीं है कि एट द पॉइंट ऑफ लिसनिंग, जब आपको सुनना है उस टाइम पे ही आपको इलेक्ट्रिक पावर चाहिए, देयर इज़ नो नीड. अगर आपका एक बार मोबाइल चार्ज हो गया तो आप कभी भी सुन सकते हो. एट द पॉइंट ऑफ लिसनिंग यू डोंट नीड इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई. अब अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करते हैं, ठीक है, जहाँ पर पावर सप्लाई बहुत कम होती है, जहाँ पर
आप देखोगे 10 घंटे 15 घंटे के लिए लाइट गई हुई है हमारे पास, ठीक है, जो लोग मोबाइल को भी एक्सेस नहीं करते हैं, ठीक है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, जो रेडियो रिसीवर्स होते हैं वो ड्राई बैटरीज की हेल्प से भी वर्क करते हैं, ठीक है ना। अब अगर वो मोबाइल पे भी सुनते हैं तो मोबाइल की बैटरी कैसे चार्ज होगी जहाँ पे 10-10, 15-15 घंटे अगर लाइट जाती है तो, ठीक है। और इन अदर केस अगर जो सीनियर सिटीजन्स हैं, पेरेंट्स हैं, जो रिसीवर पे सुनते हैं, जो रेडियो डिवाइस होता है उस पे सुनते हैं, तो जो रेडियो डिवाइस होता है हमारा उस पे भी हमें पावर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मार्केट में ऐसे ऐसे रिसीवर्स अवेलेबल हैं जो कि ड्राई बैटरी की हेल्प से ही वर्क करते हैं, सो देयर इज नो नीड ऑफ इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई। नेक्स्ट पॉइंट इज वन डज नॉट हैव टू बी लिटरेट। वेरी गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट। इट्स एन एडवांटेज फॉर अवर रेडियो। अनलेस यू आर लिटरेट यू कांट रीड अ न्यूज़पेपर और रीड कैप्शंस और टेक्स्ट ऑन टीवी, बट फॉर लिसनिंग टू रेडियो यू नीड नॉट टू लिटरेट एट ऑल। यू कैन लिसन टू प्रोग्राम्स और न्यूज़ इन एनी लैंग्वेज ऑन द रेडियो। इज इट क्लियर? इट मीन्स अगर आप रेडियो सुन रहे हैं, इफ यू आर अ लिसनर, देन देयर इज नो नीड टू बी अ लिटरेट पर्सन, ठीक है। अगर पढ़े लिखे बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं इलिटरेट लोगों की बात कर रही हूँ, ठीक है, जो अनएजुकेटेड लोग हैं, मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ। अब जो लोग एजुकेटेड नहीं हैं वो लोग अपने आप को कैसे एंटरटेन कर सकते हैं, वो लोग अपने आप को कैसे इन्फॉर्म कर सकते हैं, वो लोग अपने आप को कैसे एडुकेट कर सकते हैं, हाउ दे कैन एंटरटेन देमसेल्व्स, हाउ? ओनली विद द हेल्प ऑफ रेडियो। व्हाई? इन केस ऑफ न्यूज़पेपर, उसमें उन लोगों को पढ़ना आना चाहिए, ठीक है। अगर लोग पढ़े लिखे ही नहीं हैं, एजुकेशन ही नहीं है, देन हाउ दे कैन रीड न्यूज़पेपर्स, इट्स इम्पॉसिबल। अगर वो किसी भी लैंग्वेज में न्यूज़पेपर है, आई एम नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट द इंग्लिश लैंग्वेज, आई एम ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द रीजनल लैंग्वेजेस, ठीक है। न्यूज़पेपर किसी भी लैंग्वेज में हो सकता है, इंग्लिश में हो सकता है, हिंदी में हो सकता है, पंजाबी में हो सकता है, मलयालम में हो सकता है, आपकी रीजनल लैंग्वेज में भी हो सकता है। बट बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें अपनी रीजनल लैंग्वेज आती है, वो बात कर सकते हैं, वो सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, बट दे कैन नॉट रीड, वो उस लैंग्वेज को रीड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उस केस में उनके पास क्या ऑप्शन होगा, वो लोग रेडियो सुन सकते हैं। उसमें एजुकेशन की, उसमें लैंग्वेज आपको कैसे रीड करनी है, उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ओके। अब अगर हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं, इफ यू टॉक अबाउट द टेलीविज़न, देन उसमें नीड है पढ़ने की, यस ऑब्वियस। जब हम टीवी देखते हैं, आपने देखा होगा कि इट्स एन ऑडियो विजुअल मीडियम, एज आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड यू, बट उसमें क्या होता है कि जब आप स्क्रीन देखते हो, स्क्रीन पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन चल रही होती है, उस पर टेक्स्ट आ रहा होता है बहुत कुछ, ठीक है। जो भी न्यूज़ आती है उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन उसके ऊपर फ्लैश होती है, बट इफ़ यू आर इलिटरेट देन हाउ कैन यू रीड, इट्स इम्पॉसिबल, ठीक है। तो आप उसको नहीं पढ़ सकते हो, बट सुन सकते हो, ठीक है, लेकिन उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन फ्लैश भी होती है और आपका एंकर बोल भी रहा होता है। तो अगर हमें 100% इन्फॉर्मेशन लेनी है, बहुत अच्छे से हमें उसको न्यूज़ को समझना है, देन हमें पढ़ना भी आना चाहिए, ठीक है। अब छोटे छोटे गांवों की बात करें, विलेजेस की बात अगर हम करते हैं, तो वहाँ पे जो लोग हैं वो नहीं पढ़े लिखे। अगर हम फार्मर्स की बात करते हैं, जिन्होंने अपनी लाइफ ही पूरी फार्मिंग में निकाल दी है, खेती बाड़ी में निकाल दी है, तो उन लोगों को नहीं पता कि हमें कैसे रीड करना है। और इवन उन लोगों के पास टाइम भी नहीं होता इतना कि वो एक जगह बैठ जाए, स्टैटिक होकर अपना बैठ के टीवी देख रहे हैं,
ठीक है, तो वो क्या करते हैं, अपना काम करते रहते हैं और रेडियो भी सुनते रहते हैं, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड हमारे पास फार्मर प्रोग्राम्स भी होते हैं, जिसमें हम फार्मर से रिलेटेड, हम लोग फार्मिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन उनको प्रोवाइड करते हैं, तो वो लोग उस टाइप के अपने प्रोग्राम सुनते हैं। सबकी अपनी अपनी कैटेगरी है, ठीक है। यंगस्टर्स की अपनी है, यंग प्रोग्राम्स आते हैं, फार्मर्स की बात करें फार्मर्स की आती है, चिल्ड्रन की बात करें तो चिल्ड्रन रिलेटेड प्रोग्राम्स आते हैं, हाउसवाइफ्स की बात करें तो हम उनसे रिलेटेड प्रोग्राम्स आते हैं, न्यूज़ रिलेटेड प्रोग्राम्स आते हैं। तो सबका अपना अपना इंटरेस्ट है, ठीक है। जिसका जैसा इंटरेस्ट वो उस टाइम पे वो वाला प्रोग्राम को एक्सेस कर सकता है और वहाँ से इंफॉर्मेशन ले सकता है। टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेडियो, नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द लिमिटेशंस ऑफ रेडियो। हर बात के दो पहलू होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, एडवांटेजेस भी होते हैं डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। अभी हमने सारे एडवांटेजेस के बारे में बात की है, रेडियो इज़ अ चीपर मीडियम, इट्स एन इंटीमेट मीडियम, ओके इट्स अ मोबाइल मीडियम, यूजफुल फॉर इलिटरेट पीपल, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बट नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस इट्स लिमिटेशंस। देयर आर सम लिमिटेशंस ऑफ रेडियो। फर्स्ट वन इज़ वन चांस मीडियम। वन चांस मीडियम, थोड़ा सोचो क्या है इसका मतलब। वन चांस मीडियम, इट मीन्स यू कैन लिसन रेडियो वन टाइम ओनली, ठीक है। अभी फॉर एग्जांपल अगर मेरा एक प्रोग्राम 1 o'clock ब्रॉडकास्ट हो रहा है, ऑन एयर हो रहा है मेरा प्रोग्राम, तो आप उसको 1 AM ही सुन सकते हैं, ठीक है। 1 o'clock ही आप उस प्रोग्राम को सुन सकते हैं, आप उस प्रोग्राम को रिपीटेडली नहीं सुन सकते हैं। इट इज़ वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ रेडियो, ओके। अब इफ़ वी कंपेयर रेडियो टू द न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर एज अ मीडियम ऑफ मास कम्युनिकेशन, यू कैन रीड द न्यूज़पेपर अगेन एंड अगेन वेन एवर यू वॉन्ट। आप जब भी चाहते हो अपने कंफर्टेबल जोन में, आपके पास जब भी टाइम है, आप अपने अकॉर्डिंग न्यूज़पेपर रीड कर सकते हो, कभी भी आप रीड कर सकते हो उसको, ठीक है। एक बार आपने मॉर्निंग में परचेस कर लिया, अब ज़रूरी नहीं है कि आप मॉर्निंग में पढ़ रहे हो, बहुत लोग मॉर्निंग में पढ़ते हैं, बहुत लोग मेट्रो में ट्रैवल करते हुए पढ़ रहे हैं, कुछ लोग ऑफिस जाके पढ़ रहे हैं, कुछ लोगों पर टाइम नहीं है शाम को भी पढ़ रहे हैं। ऐसा तो नहीं है ना कि न्यूज़पेपर सिर्फ आप मॉर्निंग में ही रीड कर सकते हो, आप शाम को भी रीड कर रहे हो न्यूज़पेपर, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है आपके कंफर्ट जोन पर कि आप कब कंफर्टेबल हो। सेकेंडली, यू कैन रीड द न्यूज़ विद द हेल्प ऑफ न्यूज़पेपर अगेन एंड अगेन। अगर आपने एक न्यूज़ पढ़ ली, एंड इफ़ यू वांट टू रीड अगेन दिस न्यूज़, देन यू कैन, आप दोबारा पढ़ सकते हो, 3 times पढ़ सकते हो, 4 times पढ़ सकते हो, आप जितनी भी बार चाहो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। अब कई बार क्या होता है, हम कोई आर्टिकल पढ़ते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, तो हम क्या करते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी डिस्कस करते हैं, फिर फ्रेंड कहता है कि अच्छा ये आर्टिकल तो मुझे भी भेजो, तो फिर आप उसको भी भेज सकते हो, क्लिक करके उसे भी सेंड कर सकते हो, वो भी दोबारा पढ़ सकता है, आप भी दोबारा पढ़ सकते हो, ठीक है। बट इन केस ऑफ रेडियो, आप उस प्रोग्राम को, अगर जो एक प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट हो गया उसको आप दोबारा नहीं लिसन कर सकते हो, आपने एक बार सुन लिया, और एक बार जो सुन लिया जितनी बात याद रह गई वो रह गई, और जो भूल गए वो भूल गया। सो दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट लिमिटेशन ऑफ रेडियो। ओके, लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड पॉइंट, नो विजुअल इमेजेस। नो विजुअल इमेजेस, एज आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, रेडियो इज एन ओरल मीडियम, इसमें कोई भी विजुअल्स नहीं है। अब क्या होता है, मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। आपको एक इन्फॉर्मेशन लेनी है, आपको, आप एक न्यूज़ देख रहे हैं, आपके पास दो ऑप्शंस है, रेडियो और टीवी। रेडियो में जहाँ पे सिर्फ आप वॉइस सुन रहे हैं, आपके ईयर का यूज़ हो रहा है, सेकेंडली टीवी पे आप देख भी रहे हो और सुन भी रहे हो, तो विच वन इज़ एन इफेक्टिव मीडियम। ऑब्वियसली टीवी, क्योंकि उसमें हमारी 2 senses वर्क कर रही हैं, हम जिस चीज़ को देख रहे हैं और जिस चीज़ को सुन रहे हैं वो चीज़ हमारे दिमाग में बैठ जाती है फॉर अ लाइफ लॉन्ग। बट अगर रेडियो की बात करते हैं तो रेडियो में सिर्फ आप सुन सकते हो, आपको फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ सुनना पड़ेगा,
जहाँ पे आपका कॉन्सेंट्रेशन डाइवर्ट हुआ वहाँ पे आप लैग कर गए कि आरजे ने क्या बोला है। हो सकता है कि ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो, कुछ न्यूज़ हो जो आप मिस कर गए। ठीक है, अब मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ स्कूल का। ये एक स्टोरी का, छोटा बच्चा है, उसको मैंने एक स्टोरी सुनाई, ठीक है, उसने सुन ली, उसको बाद में बोला कि अब कितना याद है तेरे को, तो थोड़ा थोड़ा बताएगा कि हाँ ये करेक्टर्स थे, बीच में ऐसा ऐसा हुआ था। बट ऑन द अदर हैंड, अगर मैं उसको वीडियो दिखाती हूँ उसी स्टोरी की, ठीक है, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल जो है वो हाई हो जाएगा, बढ़ जाएगा, 100% कॉन्सेंट्रेशन के साथ वो देखेगा। एंड आफ्टर कम्प्लीशन ऑफ द स्टोरी ही कैन टेल यू एवरीथिंग अबाउट द स्टोरी, वो सब कुछ बता देगा, क्योंकि जो विजुअल्स होते हैं उसका इम्पैक्ट हमारे माइंड पे डायरेक्ट होता है, हमें वो बातें याद रह जाती हैं। ठीक है, सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द लिमिटेशन, देर इज अ नो विजुअल इमेजेस इन द रेडियो। सो नेक्स्ट पॉइंट इज मैसेजेस ऑन रेडियो आर इजिली फॉरगॉटन। वेरी ट्रू, जब आप सुनते हैं ऑडियो मीडियम को, जब आप सुनते हैं सिर्फ, तो आप उस मैसेज को, उसका कभी 50% कभी 60% हो सकता है बस आपको याद रहे, कभी 80% याद रहे, कभी हो सकता है 20% याद रहे आपको। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई डेटा है, ठीक है, कोई न्यूज़ है, उसका हमने डेटा बताया कि इतना इतना परसेंटेज हम ये सर्वे हुआ है, तो हो सकता है उस सर्वे का आपको 20% ही याद रहे, क्योंकि जो फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं वो हमें ईजिली लर्न नहीं होते हैं, हम ईजिली उसको रिमेम्बर नहीं कर सकते हैं। ओके, बट इन केस ऑफ प्रिंट मीडिया, अगर आप उसको बार बार पढ़ रहे हो, फिर वही जब हमारी टू सेंसेस वर्क करती हैं, व्हेन वी रीड एन आर्टिकल, तो हम उसको लॉन्ग टाइम तक हमें याद रहती है वो चीज़ें। इन केस ऑफ टेलीविज़न, जब हम विजुअल्स देखते हैं तो सारी चीज़ें हमें याद रहती है। मैं ये नहीं कह रही उसमें भी 100%, बट यस मोर देन रेडियो, रेडियो से ज़्यादा आपको टीवी या न्यूज़पेपर की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको ज़्यादा याद रहती है। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज पुअर परफॉर्मेंस ऑफ अनाउंसर्स। व्हाट डज इट मीन? अनाउंसर्स मीन्स आरजेस, प्रेजेंटर्स। समटाइम्स द परफॉर्मेंस ऑफ आरजेस इज वेरी लो, पुअर परफॉर्मेंस, जिसके वजह से लैग कर जाते हैं कि वो अगर इन्फॉर्मेशन सही से नहीं दे पा रहे हैं, अपनी बात को कन्वे नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, सी होता क्या है रेडियो में कि आपके पास बहुत अच्छी स्क्रिप्ट है, आपने बहुत अच्छी स्क्रिप्ट लिखी है, उसका कंटेंट बहुत अच्छा है, बट इफ़ एन अनाउंसर डज नॉट नो हाउ टू प्रेजेंट अवर स्क्रिप्ट, देन क्या होगा? पुअर परफॉर्मेंस। अगर उसको यही नहीं पता कि मुझे प्रेजेंट कैसे करनी है, वॉइस मॉड्यूलेशन नहीं पता, ठीक है, तो वहाँ पे लैग कर जाते हैं और जो लिसनर्स होते हैं वो भी इंटरेस्ट लूज कर जाते हैं। बट अब यही चीज़ आपके साथ टीवी में भी हो सकती है कि जो आपका एंकर है वो भी पुअर परफॉर्मर हो सकता है, बट उस केस में क्या होता है कि विजुअल्स भी हैं, इन्फॉर्मेशन जो है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर भी रन हो रही है, ठीक है, साइड बाय साइड। इफ़ इन केस एंकर आपको कोई बात बताना भूल गया या कॉन्फिडेंस लूज कर गया, देन यू कैन रीड द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द स्क्रीन, हम वहाँ से भी पढ़ सकते हैं आप। ठीक है, सो दिस इज़ वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ रेडियो। लास्ट बट नॉट द लिस्ट, नॉट यूजफुल फॉर दोज विद हियरिंग डिसेबिलिटीज। ऑब्वियसली अगर किसी को हियरिंग डिसेबिलिटीज है तो वो रेडियो नहीं सुन सकता, ठीक है ना, बेशक वो फिर इलिटरेट हो, कितना ही एडुकेटेड हो, कुछ भी हो, रीच कितनी ही हो हमारी रेडियो स्टेशन की, हम उसमें अगर सारे फैक्टर्स अपने इंक्लूड कर लें कि ये इंटीमेट मीडियम भी है हमारा और इलिटरेट पीपल भी हमारा रेडियो सुन सकते हैं, बट अगर हियरिंग डिसेबिलिटीज है तो आप नहीं सुन सकते। सो दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज सेशन। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे। स्टे सेफ, स्टे हैप्पी, स्टे कनेक्टेड विद अवर यूट्यूब चैनल
एजुकेशन विद KRCHE।